कैसी आवाज कर रहा है? ओ छोटा सा लग रहा है मुझे तो। दिखा, इसकी आवाज बंद हो गई। अरे खोल इसको। अरे ये तो चुप हो गया। इसमें कौन है? पप्पी है छोटा सा। अरे खोल नहीं, इसको, नहीं, मैं दिखा नहीं कौन सकता। ये है। मेरा है। तो मैं किसका हूँ? हाँ। मुझे जेलसी क्यों हो रही है यार? चल बे अपने घर वापस निकल यहाँ से। नहीं, उसको कुछ मत कर। देखो तो कैसे तरफदारी कर रहा है उसकी। मन कर रहा है डिब्बी से बाहर नहीं, निकाल के नहीं। रैपट ही रैपट बजाऊं उसके कान पे तो वो आज। सो रहा है अंदर। ओ वो सो रहा है तो उसको जगाऊं नहीं? कितनी चिंता हो रही है, देखो तो सही। नहीं। अब नहीं बचेगा बेटा ये, अब तो इसका खात्मा होके रहेगा। इधर आ, इधर आ, निकल बाहर यहाँ से, निकल। तू अच्छा है, अच्छा डॉगी है। नहीं नहीं मैं तो बहुत